पड़े नोट, दाम तो ना मिलेंगे। अब इनमें ना क्या 1000 कम हो जाएंगे? सही होंगे वो रह जाएंगे तो बेकार वाले लड़ जाएंगे बाहर। यारों लगा हो जाएंगे तो देखते रहिए तो। बंदरों में अब हुई नोट के पीछे लड़ाई, बंदरों में लड़ाई हो रही है नोटों के पीछे। दो 2000 के लिए पड़ा है, 2-2000 के लिए। अब 10-10 के आ रहे हैं। फाड़ दिए, पैक थे, फाड़ दीजिए पूरी गड्डी, फाड़ दी, फाड़ दी। ये 500 चीज है।